तो हेलो गाइस, स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं गोदरेज की मशीन। देख सकते हो 8 केजी की है। इसका लुक देख सकते हो आप, कितना अच्छा कलर है। अंदर से टैंक देख सकते हो और इसका कलर भी अच्छा मिलेगा आपको। अगर आपको इसमें अलग कलर लेना है वो भी मिल जाएगा, वाइट और ब्लैक भी मिल जाएगा। ये पिंक कलर है, देख सकते हो। 5 स्टार मिलेगी आपको, फुल 5 साल की फुल गारंटी मिलेगी। विजिट जरूर करें एक बार गाइस। फॉलो और सब्सक्राइब।